गाइस पहले रील देखें फिर इस वीडियो के फनी कमेंट्स पढ़ते हैं। उंगली गलत जगह डाल दी, नीचे डालनी थी। बुकिंग किसी और ने की थी और मजा कोई और ले रहा था। काश ऐसा ही मेहनत का फल तुरंत ही मिल जाता। अच्छा हुआ कुछ और नहीं दबाया बच्चे ने, उंगली करने का गंदा आदत लग गया था।